हेलो गाइस, आप लोग केम छो? तो मज़ाમાં છો? तो आज मैं इसी वीडियो में जो आप मैं बताने वाला हूँ, तो आप ये वीडियो पूरा देखो। और ये वीडियो में जो मैं दिखाने वाला हूँ वो आपको बहुत काम की चीज़ है। तो आप लोग देख सकते हो, मैंने सब इंजन का सामान खुल चुका है। तो सबसे ज़्यादा इंजन में क्या क्या डलता है वो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो आप लोग पूरा वीडियो देखो और लास्ट तक मेरे वीडियो में बने रहे। तो आप लोग देख सकते हो, ये है उसका पैकिंग ओरिजिनल, जो इंजन में जो खोला जाता है। तो ये उसका पैकिंग है, आप लोग देख सकते हो हीरो होंडा का। और जो क्या क्या चीज़ है अंदर वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो आप लोग देख सकते हो, मैंने उसका इंजन भी खुला हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग डालते हैं जो इंजन में दो गियर का जो काम करते हैं। जो पहला गियर, जो सब गियर यूज होता है, जो इसी वजह से गियर जो पड़ता है, तो ये दो गियर शाफ्टर ज़रूर डालना है, जो कि ये ज़्यादा ख़त्म हो गए थे। इसीलिए आप लोग देख सकते हो मैंने ओरिजिनल है। ये 200 और लगभग 300 में आपको एक पड़ जाएगा, तो दो 600 में मिल जाएगा। ओरिजिनल है। और आप लोग देख सकते हो कि ये ब्लॉक किट है ओरिजिनल, जो उषा की है। मैं आपको उषा का जो बता सकता हूँ, जो ओरिजिनल पैकिंग है। तो आप लोग देख सकते हो, मैं उसकी एमआरपी भी आपको मैं बता दूँ। तो ये है, आप देख सकते हो उसकी एमआरपी है लगभग 2000 में। जो ओरिजिनल उषा का है वो आपको मिल जाएगा ब्लॉक किट। तो ये है उसकी ब्लॉक किट, आप लोग देख सकते हो। और जो रिंग आता है, जो पिस्टन के जो रिंग जो लगता है, तो आप लोग देख सकते हो ये दोनों लॉक आते हैं जो पिस्टन में। तो मैं आपको पिस्टन भी बता सकता हूँ, इसी में जो दो लॉक फिट होते हैं। और ये उसकी जो लॉक पिन होती है, जो अंदर डाल के फिर बाहर में लॉक लगाना पड़ता है। तो ये है उसकी जो पिस्टन की रिंग हो। और ये है, आप लोग देख सकते हो, मैंने उसका जो ले जो वाल जो नया डलवाया, वाल और वाल सील। और इंजन में सबसे ज़्यादा यही यूज़ होता है। तो आप लोग देख सकते हो ये ओरिजिनल है, मतलब मैकिनो की है। कलर्स प्लेट जो गाड़ी ज़्यादा पिकअप लेती है, इसी वजह से लेती है। तो आप लोग देख सकते हो उसकी एमआरपी है 111 रुपये उसकी एमआरपी है। और उसका जो टाइमिंग चेन आता है, तो मैं आपको वो भी दिखा सकता हूँ। ये उसका टाइमिंग सेट मैंने पूरा सेट लिया है, और रोलर का है। तो सबसे ज़्यादा मैं आपको पहले बता देता हूँ, ये है टाइमिंग चेन। और ये है सबसे बड़ी ग्रेड, और ये वाली अंदर ये ब्लॉक किट के अंदर फिट होगी। और ये है उसकी छोटी ग्रेड। और ये आपको मैं बता सकता हूँ, जो ऑयल पम्प जो स्प्रिंग होती है, और जो एक कट बुश। थैंक यू वीडियो में।